जो न्यूज चैनल वाले होते हैं सब ना, जैसे हम कैमरा देख रहे हैं ना, अच्छा कमेंट वाले लोगों को लगेगा कमेंट देख रहे हैं, हम देखेंगे कैमरा के पीछे स्क्रीन रहता है, स्क्रीन में पढ़ते रहते हैं सर। नमस्कार, आज की ताजा खबर, खान सर की कोचिंग आज भी बंद है सर, प्रशासन ने सील कर दिया कोचिंग, आज भी बंद है। कल न्यूज चल रहा था खान सर की कोचिंग बंद है। हाँ? गाना भी आ गया, ले गाना आ गया, गाना आ गया भोजपुरी में। इतना जल्दी में ही गाना लिख के गाना गाइयो देता है, लोग समझ में नहीं आता, इतना जल्दी, इतना फास्ट काम कर। बंद भय